हेलो दोस्तों, देखो वापस से मैं काढ़ा बना रही हूँ। और इतना ज़्यादा पानी था, जल के इतना हो गया। और इसके अंदर गया है हरसिंगार का पत्ता, तुलसी पत्ता, मुलेठी, लौंग, अजवाइन, मरीच, दालचीनी, अदरक, हल्दी। तो इतना कुछ डाला है कि खांसी तो छूमंतर होना ही है। बस इसको सुसुम सुसुम पियो, उसके अंदर हनी और नमक डाल के, क्योंकि नमक मैंने अभी नहीं मिलाया है। तो इतना कुछ अगर इसके अंदर जाएगा तो ऑब्वियस सा ये अच्छा लगेगा ही, और खांसी पे एकदम कारगर है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आंटी का भी खांसी ठीक हो जाएगा। मेरी मासी को भी मेरे हाथ का ना काढ़ा बहुत अच्छा लगता था। और मेरी दोस्त की तो बेटी बोलती है कि मासी आपके हाथ का तो काढ़ा भी बहुत अच्छा लगता है। तो देखो, ये काढ़ा आप भी बनाओ, खांसी में बहुत काम करता है। और हरसिंगार का पत्ता है तो फीवर के लिए भी बहुत अच्छा है। थैंक यू।